और ये हमारा हैंड टेम कॉकटेल है जी। ये इशारों पे आता है, जैसे इसको बुलाओ हाथ पे तो इसके इशारे पे आ जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ, आओ आओ, ये देखें। ठीक है, मैंने बच्चे पाले थे तकरीबन 2-2 3-3 दिन के थे, तब से मैंने बच्चे पाले और ये अब जो है माशाल्लाह से हाथों पे खुद आ जाते हैं। ये वाइट है, दोनों के दोनों मेल हैं। इनकी फीमेल्स लेकर आएंगे और फिर इनकी भी ब्रीड कराते हैं ताकि ये भी ब्रीड करें, उनके भी बच्चे आए हमारे पास। विस्लिंग बहुत प्यारी करता है। चलो जाओ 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 जाओ।